Very good morning to all of you guys and welcome to All Aboard. I was reading news actually, so I was busy in that. Chalo. I identified a little later that the session has started. Perfect. Good morning. So Kotak Mahindra Bank, I was reading that news. Kotak Mahindra Bank has launched My Team debit card. My Team debit card will be the card where you will be able to avail the card of with the pick of your favorite IPL team. So aap apni IPL team ka piche uske screen par card jo hai wo le sakte hain. To wo abhi recently wahi check kar raha tha ki kuch banking ka naya news aaya ho, so I can discuss with you. Chaliye shuru karte hain, start karte hain aaj ka session. Let's start the session of the today. Today is the another chance to get better. So daily I am saying you, there is always an opportunity to become better compared to yesterday. We should analyze it and we should definitely opt for it. Do not miss the opportunity to become better than yesterday. Try in any way that anything you will do that end of the day when you will go for the relief, when you will be on your bed, you will think that, okay, what I have done in the whole day, you will feel some relief that, okay, this is the best thing today I have done. Chalo sir, aate hain news ke taraf. First news, Madras High Court. I know that almost all of you are aware about it, but I thought that why not to discuss it one more time. Madras High Court observed that Election Commission of India was responsible for the second wave in the country. This is the clear statement of Madras High Court. The first bench of Justice Sanjeev Banerjee and S. Ramamurthy warned Election Commission of India and asked them that what you have done related to the protection of people in India during the pandemic, why it was necessary to conduct the election. Now the question which can come out of here is, Election Commission in India is defined under which article? Few questions which we can create from this news. That first, Election Commission is defined under which article? So Election Commission is defined under article number, yes, left right Election Commission, correct. Okay, 324, article 324. Second, who is the chief election commissioner of India? Recently, who has been appointed as the chief election commissioner of India? Correct answer is Sushil Chandra. Very good, Sushil Chandra. Third, which high court observed that the election commission was responsible for the second wave in the country? So abhi recently to Madras High Court ne ye कहा है सर. आगे बढ़ते हैं. ये करंट बैचेस जो हमारे चल रहे हैं उनका डिटेल है. यू कैन चेक द डिटेल्स ऑन द हॉलीवुड वेबसाइट एज वेल. एसबीआई क्लर्क का नया बैच, प्रॉपर स्ट्रक्चर्ड बैच डेफिनेटली आपके पास. कल तक डिटेल लेकर मैं आ जाऊंगा दैट फ्रॉम विच डेट विल बी स्टार्टिंग एंड व्हाट विल बी द कोर्स साइज. ऑल द डिटेल्स ऑफ एसबीआई क्लर्क बैच आई विल बी शेयरिंग विथ यू टुमारो. Oscar Award has been announced, guys. It was the 93rd edition of Academy Award, which is also known as Oscar Award. Yesterday I told you about one more award, remember? BAFTA Award. Which edition of BAFTA Award has been announced in the year 2021? Kaun sa edition tha? Jaise 93rd Academy ka hai. Kal ye discuss kiya hua maine aap logo ke saath. To BAFTA Award ka kaun sa tha? 74th hai. ठीक है, 74th एडिशन था आपको बाफ्टा अवार्ड का. मोस्ट ऑफ द अवार्ड्स आर कॉमन. बेस्ट पार्ट इज दैट द इंपॉर्टेंट अवार्ड्स व्हिच कैन कम इन द एग्जामिनेशन, दे आर कॉमन इन बाफ्टा एंड ऑस्कर्स, बोथ दे आर कॉमन. बेस्ट मूवी नोमैडलैंड, अमेरिकन ड्रामा मूवी. बेस्ट डायरेक्टर, बेस्ट डायरेक्टर चोले जाओ नोमैडलैंड. बेस्ट एक्ट्रेस फ्रांसिस मैकडॉर्मेंड नोमैडलैंड. एंड बेस्ट एक्टर एंटोनी हॉपकिंस द फादर.
कॉमन इन बफ्टा, कॉमन इन ऑस्कर, बोथ प्लेसेस. चलिए स्टार्टिंग विद द एमसीक्यू नंबर वन, दैट वॉज जस्ट द रिविजन. द ओवरऑल अवार्ड्स आई हैव डिस्कस्ड यस्टरडे एंड आई हैव शेयर्ड इन द फॉर्म ऑफ पीडीएफ एज वेल. पीडीएफ इज अवेलेबल इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. यस्टरडे पीडीएफ इज अवेलेबल इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स ऑफ यस्टरडेज टीएनए. यू कैन डाउनलोड इट फ्रॉम द डिस्क्रिप्शन बॉक्स टुडे. रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इश्यूज द नोटिफिकेशन रिलेटेड टू द टेन्योर ऑफ एमडी एंड सीईओ ऑफ कमर्शियल बैंक. विच ऑफ द फॉलोइंग इज आवर करेक्ट स्टेटमेंट. निम्नलिखित में से क्या एक सही स्टेटमेंट है. आरबीआई ने जो हाल ही में अपनी अधिसूचना जारी करी है जो कमर्शियल बैंक के एमडी और सीईओ हैं उनसे संबंधित सर. ठीक है, फर्स्ट एंड थर्ड, फर्स्ट एंड थर्ड, फर्स्ट एंड थर्ड. पहले तो देखें करेक्ट स्टेटमेंट पूछा है आपसे. आरबीआई कैप द टेन्योर ऑफ एमडी एंड सीईओ ऑफ द कमर्शियल बैंक, दैट इज 15 ईयर्स. सेकेंड, एमडी सीईओ दोज आर प्रमोटर्स शेयर होल्डर्स कैन नॉट होल्ड दीज पोस्ट फॉर मोर देन 10 ईयर्स. ये वाला पॉइंट आपका गलत हो गया. अपर एज इन द प्राइवेट बैंक रिटेन्ड एट 70 ईयर ऑफ द ईयर. अच्छा, ये सेपरेटली भी पूछा जा सकता है. फर्स्ट एंड थर्ड इज करेक्ट, फर्स्ट एंड थर्ड इज करेक्ट. इंस्टेड ऑफ 10 ईयर्स हियर इट विल बी 12 ईयर, राइट. कितना हो जाएगा यहां पर, 12 ईयर्स हो जाएगा. दोज हु आर प्रमोटर्स स्टॉक होल्डर्स मेजर स्टॉक होल्डर्स इन द बैंक दे कैन स्टे ऑन द पोजिशन ऑफ एमडी एंड सीईओ अप टू 12 ईयर्स. ठीक है गाइज, आई नो दिस थिंग, बट डायरेक्टली ऑल्सो दे कैन आस्क यू इन अ सिंपल मैनर. डायरेक्टली ऑल्सो दे कैन आस्क यू एज पर द नोटिफिकेशन द अपर एज लिमिट ऑफ एमडी एंड सीईओ इन द प्राइवेट बैंक हैज रिटेन्ड एट व्हाट. तो दिस इज इंपॉर्टेंट, आपसे डायरेक्टली एज भी पूछा जा सकता है. And the correct answer will be what? 70 years. 70 years ka maximum age hoga. It will be implemented from, by, it will be implemented by October 1st, 2021. And 3 years wala concept maine kal discuss kiya tha. After completion of 15 years, there will be a gap of 3 years. And after 3 years, what they can do is they can be reappointed back. To 3 saal ka gap wala point bhi yaad rakhiyega. The complete proper news I have discussed yesterday in TNA. So you guys can watch the TNA of yesterday. Starting with the news number one of today, RBI news. Government nominates Economic Affairs Secretary. Government ne nominate kiya Economic Affairs Secretary Ajay Seth ko. Economic Affairs Secretary Mr. Ajay Seth. Some buffering issue is here. Any buffering issue? No, na? Okay, so government nominate Ajay Seth, who is Economic Affairs Secretary, recently appointed on the position of Economic Affairs Secretary. Now nominated for the RBI Central Board. आर्थिक मामलों के सचिव फाइनेंस मिनिस्ट्री में, कहां पर, फाइनेंस मिनिस्ट्री में अजय सेठ जी को आरबीआई के केंद्रीय बोर्ड में नामांकित किया गया है एज अ बोर्ड ऑफ मेंबर बाय द फाइनेंस मिनिस्ट्री. सो नाउ ही विल बी रिप्लेसिंग टू हूम, ही विल बी रिप्लेसिंग टू मिस्टर तरुण बजाज. तरुण बजाज जी को रिप्लेस करेंगे. तरुण बजाज वॉज द इकोनॉमिक अफेयर सेक्रेटरी प्रीवियसली. पहले तरुण बजाज जो है ही वॉज ऑन द पोजिशन ऑफ इकोनॉमिक अफेयर सेक्रेटरी. नाउ ही हैज बीन अपॉइंटेड एज द रेवेन्यू सेक्रेटरी ऑफ इंडिया. अब ये अपॉइंट हो गए किस पोजिशन पर सर, रेवेन्यू सेक्रेटरी के पोजिशन पर. सो आई एम राइटिंग फ्यू नेम्स इन फ्रंट ऑफ यू, कुछ नाम लिखता हूं मैं. वन इज तुहीन कांत पांडे. ओके, तुहीन कांत पांडे. सेकेंड नेम इज टी वी सोमनाथ. थर्ड देवशीष पांडा. फोर्थ नेम अजय भूषण पांडे. अजय भूषण पांडे सर. तो आपके पास ये नाम आ गए सर. तुहीन कांत पांडे ऑन विच पोजिशन ही इज वर्किंग.
तुहिन कांत पांडे। हु इज डूइंग हॉच पॉच? ओके, देवशीष पांडा, फाइनेंस सर्विस सेक्रेटरी। चलो मैं लिख देता हूं ना, मैं सबका लिख देता हूं। देखो, तुहिन कांत पांडे इज डिपार्टमेंट ऑफ, तुहिन कांत पांडे इज वर्किंग एज द सेक्रेटरी ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ इन्वेस्टमेंट, डिपार्टमेंट ऑफ इन्वेस्टमेंट एंड पब्लिक एसेट मैनेजमेंट, पब्लिक एसेट मैनेजमेंट। तो तुहिन कांत पांडे, डिपार्टमेंट ऑफ इन्वेस्टमेंट पब्लिक एसेट मैनेजमेंट। सेकंड, टीवी सोमनाथ, डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर, एक्सपेंडिचर सेक्रेटरी। ठीक है, टीवी सोमनाथ एक्सपेंडिचर सेक्रेटरी। देवशीष पांडा, फाइनेंशियल सर्विसेज सेक्रेटरी। दिस इज इंपॉर्टेंट, नॉट फाइनेंशियल, नॉट फाइनेंस सेक्रेटरी, फाइनेंशियल सर्विसेज सेक्रेटरी, फाइनेंशियल सर्विसेज सेक्रेटरी। एंड मिस्टर अजय भूषण पांडे इज द लीडर ऑफ ऑल ऑफ दैम, ही इज द फाइनेंस सेक्रेटरी ऑफ इंडिया, ही इज द फाइनेंस सेक्रेटरी ऑफ इंडिया। इज इट क्लियर टू एवरीवन? क्लियर है? हाँ, सोमनाथ एक्सपेंडिचर सेक्रेटरी हैं, तुहिन कांत पांडे इन्वेस्टमेंट इन पब्लिक एसेट मैनेजमेंट, देवाशीष पांडा फाइनेंशियल सर्विस सेक्रेटरी, अजय भूषण पांडे फाइनेंस सेक्रेटरी, तरुण बजाज रेवेन्यू सेक्रेटरी, अजय सेठ इकोनॉमिक अफेयर सेक्रेटरी। एंड अजय सेठ हु इज इकोनॉमिक अफेयर सेक्रेटरी हैज बीन नॉमिनेटेड इन द बोर्ड ऑफ आरबीआई ऑल्सो। नाउ नेक्स्ट न्यूज, अगला पॉइंट सर, रिमेंबर वन बैंक वी डिस्कस्ड प्रीवियसली, द बैंक नेम वॉज शिवालिक मर्चेंटाइल कोऑपरेटिव बैंक। Here is the logo, शिवालिक मर्चेंटाइल कोऑपरेटिव बैंक, सहारनपुर उत्तर प्रदेश वॉज द हेडक्वार्टर। इट वॉज अ मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव बैंक, वॉज अ मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव बैंक। सो दिस बैंक हैड बिकेम द फर्स्ट कोऑपरेटिव बैंक इन इंडिया टू रिसीव द लाइसेंस ऑफ स्मॉल फाइनेंस बैंक इन इंडिया। इट वॉज द फर्स्ट कोऑपरेटिव बैंक इन इंडिया, फर्स्ट अर्बन कोऑपरेटिव बैंक इन इंडिया, द बैंक विच गॉट द लाइसेंस ऑफ स्मॉल फाइनेंस बैंक इन इंडिया फ्रॉम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। आरबीआई से स्मॉल फाइनेंस बैंक का लाइसेंस मिला था इसको। नाउ दिस बैंक स्टार्टेड वर्किंग एज अ स्मॉल फाइनेंस बैंक। सो यूपी बेस्ड शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक लिमिटेड स्टार्टेड ऑपरेशन फ्रॉम 26 अप्रैल। 26 अप्रैल से इसने अपना काम चालू कर दिया है, 26 अप्रैल से इसने अपना काम चालू कर दिया है। क्लियर? यहां से पॉइंट नंबर थर्ड चेक करो, बैंक रिसीव द लाइसेंस अंडर सेक्शन 22 सब क्लॉज 1 ऑफ बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949। नाउ दिस बैंक विल वर्क एज अ स्मॉल फाइनेंस बैंक इन इंडिया। प्रीवियसली इट वॉज वर्किंग एज अ कोऑपरेटिव बैंक इन उत्तर प्रदेश, दिल्ली एंड सम पार्ट ऑफ मध्य प्रदेश एंड उत्तराखंड, बट नाउ इट विल बी अ स्मॉल फाइनेंस बैंक। इट विल बी एबल टू वर्क इन कंप्लीट इंडिया, हर जगह पर प्रॉपरली। जो कोऑपरेटिव बैंक होते हैं उनके साथ प्रॉब्लम ये होता है, दे हैव टू रजिस्टर विद द स्टेट गवर्नमेंट एज वेल। स्मॉल फाइनेंस बैंक में ऐसा नहीं है, दे गॉट द लाइसेंस फ्रॉम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, नाउ दे आर एलिजिबल टू ओपन ब्रांच एनीवेयर इन इंडिया। स्टेट गवर्नमेंट के पास रजिस्टर वगैरह करने का हेडेक नहीं होता है, अंडरस्टैंड? ये डिफरेंस आ गया। सेक्शन 22(1) सब क्लॉज 1 बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 याद रखना जरूरी होगा। नेक्स्ट वन सर, अच्छा स्मॉल फाइनेंस बैंक का कैपिटल भूल गया मैं आपसे डिस्कस करना। व्हाट इज द कैपिटल? इनिशियल कैपिटल, इनिशियल कैपिटल ऑफ स्मॉल फाइनेंस बैंक कितना है सर? इनिशियल कैपिटल स्मॉल फाइनेंस बैंक, क्विक आंसर, क्विक, पेमेंट बैंक, पेमेंट बैंक इनिशियल कैपिटल, स्मॉल फाइनेंस बैंक इनिशियल कैपिटल स्मॉल फाइनेंस बैंक 200 करोड़। वेरी गुड, ऑलरेडी केम इन द एग्जामिनेशन, राइट? एंड पेमेंट बैंक 100 करोड़, पेमेंट बैंक का 100 करोड़ है, स्मॉल फाइनेंस बैंक का 200 करोड़। ऑक्सफोर्ड इकोनॉमिक्स ग्लोबल फॉरकास्टिंग फॉर्म, ऑक्सफोर्ड इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स रिवाइज्ड डाउनग्रेड्स जीडीपी विच इज वेरी वेरी ऑब्वियस फॉर द फाइनेंशियल ईयर 2021-22 ऑफ इंडिया। प्रीवियस प्रोजेक्शन वॉज 11.8% एंड नाउ
डिक्रीज्ड टू 10.2%. मोर प्रोजेक्शंस लाइक दिस विल कम ऑन अ डेली बेसिस. राइट नाउ इट इज नॉट रिक्वायर्ड टू लर्न दैम, जस्ट बी अपडेटेड. इट इज मोर देन इनफ. डोंट लर्न दैम बिफोर योर एग्जामिनेशन. वन डे, टू डे, थ्री डेज बिफोर योर एग्जामिनेशन विल डिस्कस इन द फॉर्म ऑफ चार्ट. लर्न दैट चार्ट फॉर योर एग्जाम. नेक्स्ट वन, सेबी, सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया. गाइज, हु इज द चेयरपर्सन ऑफ सेबी? जल्दी से आंसर लिखिएगा. हु इज द चेयरपर्सन ऑफ सेबी? मैं न्यूज बता देता हूं जब तक आप. देयर इज द एक्सचेंज कॉल्ड NCDEX, फुल फॉर्म नेशनल कमोडिटी एंड डेरिवेटिव एक्सचेंज लिमिटेड. लाइक स्टॉक एक्सचेंज, वी हैव डेरिवेटिव एक्सचेंज ऑल्सो, कमोडिटी एक्सचेंज ऑल्सो, राइस, वीट, शुगर, गोल्ड, इन सब का जो है वहां पर क्या होता है, एक्सचेंज होता है. वहां पर परचेस किया जाता है, सेल किया जाता है. जब फ्यूचर मार्केट की हम लोग बात करते हैं, आप लोगों ने फ्यूचर मार्केट सुना होगा. मैंने जब बैच लिया था स्टॉक मार्केट के ऊपर, कैपिटल, क्या हमारे उसका बैच का नाम क्या था, कुछ स्टॉक मार्केट के ऊपर एक कंप्लीट बैच लिया था मैंने, फाइनेंशियल मार्केट ऑन ऑल बोर्ड एक्ट. उसमें हमने कैपिटल मार्केट के बाद फ्यूचर मार्केट डिस्कस किया था. सो फ्यूचर मार्केट, व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट फ्यूचर फॉरवर्ड एंड ऑप्शन, जब फ्यूचर फॉरवर्ड ऑप्शन की बात होती है तो दे आर एक्चुअली ट्रेडेड इन द कमोडिटी मार्केट. वो कहां पर ट्रेड किए जाते हैं? वो कमोडिटी और डेरिवेटिव मार्केट में ट्रेड किए जाते हैं. तो इंडिया का जो डेरिवेटिव मार्केट है, अजय त्यागी, बिल्कुल बढ़िया. लाइक वी हैव BSE इन इंडिया, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज. लाइक वी हैव NSE इन इंडिया, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, फॉर लिस्टिंग द कंपनीज, फॉर सेलिंग देयर इक्विटीज, to trade in the equity. Here we have stock market to trade in the commodity, to trade in the derivatives. Derivatives means same derivatives, option, forward, future, they are the derivatives. तो इनमें trade करने के लिए जो हमारे पास market है उसका नाम है NCDEX. इसके MD and CEO appoint हुए हैं मिस्टर अरुण रस्ते, MD and CEO of NCDEX for the period of 5 years. यहां तक की बात समझ में आई? Is that clear? So Arun Raste appointed as the MD and CEO of NCDEX for 5 years. He already worked. He is currently working as the associate with National Dairy Development Board, Executive Director of National Dairy Development Board. He already worked as, after that, IDFC First Bank, Kotak Mahindra Bank, NABARD, ACC Cement, means lots of places, lots of knowledge related to the financial sector or the business industry. 15th of December 2003, NCDEX was formed. Mumbai is the headquarter and it is completely owned by Government of India, like National Stock Exchange, NSE ki hi tarah hai sir. Aage badhte hain. Next news is related to State in News. अगला न्यूज जो है वो स्टेट इन न्यूज है. वर्षा जोशी है ना, हाँ, नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड की जो चेयरपर्सन है वर्षा जोशी. करेक्ट है. नवीन ने लिखा भी है कॉन्फिडेंटली, वर्षा है. नेक्स्ट वन, उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट वॉन ई पंचायत पुरस्कार 2021. Every year it is issued by the Government of India. Basically, it is issued by the Union Ministry of Panchayati Raj. Who is the Minister of Panchayati Raj at present? कौन है भी currently Panchayati Raj Minister? Panchayati Raj, Farmer Welfare, same Minister. Yogi ji नहीं है Minister Panchayati Raj के. हाँ, Panchayati Raj Minister. 24th of April पंचायत डे. करेक्ट है. नरेंद्र सिंह तोमर. करेक्ट. 24th of April 1993 पंचायती राज सिस्टम वॉज इंप्लीमेंटेड कॉन्स्टिट्यूशनली इन इंडिया बाय 73rd Constitutional Amendment Act, which came in the year 1992. It's a confusion, but remember, Amendment Act came in which year? It came in the year 1992. Panchayati
राज दैट एक्ट यू कैन रिमेम्बर और द कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट बाय विच पंचायत इन इंडिया गॉट द कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस. उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट वॉन दिस पुरस्कार दिस अवार्ड इन द फर्स्ट कैटेगरी. फर्स्ट कैटेगरी बिग स्टेट कैटेगरी यू कैन रिमेंबर. सो कैटेगरी वन कैटेगरी टू एंड कैटेगरी थ्री. इन थ्री कैटेगरीज वी हैव उत्तर प्रदेश इन कैटेगरी वन टॉपर, तेलंगाना इन कैटेगरी टू टॉपर एंड कर्नाटक इन कैटेगरी थ्री टॉपर. तो ये तीन कैटेगरीज हैं. टेबल मैंने आपके सामने रखा हुआ है. न्यूज इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है. ठीक. नेक्स्ट वन. अकॉर्डिंग टू शिप्री रिपोर्ट विच कंट्री इज द टॉप आर्म सप्लायर फॉर इंडिया ड्यूरिंग 2016 to 20. 2016 से 2020 के बीच में भारत को हथियारों की आपूर्ति करने वाला, भारत को हथियार देने वाला टॉप पर कौन सा कंट्री था सर? यूएस, बी रशिया. रशिया रशिया रशिया. करेक्ट आंसर इज रशिया. करेक्ट आंसर इज रशिया. इंडियन इंपोर्ट फॉल बाय 33% इन बिटवीन 11 to 15 एंड 16 to 20. दिस डेटा वॉज रिलीज बाय स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट शिप्री. इफ यू आर थिंकिंग सर सडनली दिस ओल्ड क्वेश्चन, इट वॉज वी ऑलरेडी डिस्कस्ड इट इन द मंथ ऑफ मार्च. तो मार्च का करंट अफेयर्स है, अभी हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं इन द मंथ ऑफ अप्रैल? सम मोर डेटा केम रिलेटेड टू द आर्म्स एंड रिलीज बाय द सेम ऑर्गेनाइजेशन सिप्री. सो आई थॉट दैट वी विल रिवाइज द ओल्ड डेटा, क्योंकि मार्च का है ना, मार्च 2021 का डेटा है. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर एग्जामिनेशन. नेक्स्ट. अकॉर्डिंग टू द रिसेंट सिप्री रिपोर्ट विच कंट्री इज द लार्जेस्ट आर्म इम्पोर्टर ऑफ द ईयर 2016 to 20. सबसे ज्यादा आर्म इम्पोर्ट करने वाला कंट्री कौन सा है सर? सो साउदी अरेबिया इज द करेक्ट आंसर. लार्जेस्ट इम्पोर्टर, फाइव लार्जेस्ट इम्पोर्टर साउदी अरेबिया. इंडिया सेकेंड पोजिशन पर है इन फॉर्म ऑफ इम्पोर्ट. इजिप्ट थर्ड, ऑस्ट्रेलिया फोर्थ, चाइना फिफ्थ. चाइना इज फिफ्थ ऑन बोथ पोजिशन एज अ इम्पोर्टर एज अ एक्सपोर्टर. एज अ एक्सपोर्टर यूएसए टॉप पर है. रशिया इज ऑन सेकेंड पोजिशन एंड रशिया इज द लार्जेस्ट इम्पोर्टर, लार्जेस्ट एक्सपोर्टर ऑफ आर्म्स फॉर इंडिया. इंडिया के लिए रशिया लार्जेस्ट एक्सपोर्टर्स है आर्म्स का, ये याद रखना है. ठीक है, चलो. अभी नया जो आया है डिटेल, दैट इज रिलेटेड टू द एक्सपेंडिचर. वो रिलेटेड है आपके एक्सपेंडिचर से. शिप्री मिलिट्री एक्सपेंडिचर डेटाबेस अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट ऑफ शिप्री, इंडिया इज थर्ड बिगेस्ट मिलिट्री स्पेंडर इन द वर्ल्ड. सबसे ज्यादा मिलिट्री के ऊपर खर्च करने वाला विश्व का तीसरा सबसे बड़ा देश है सर. ये तीसरा देश है जो सबसे ज्यादा पैसा अपनी मिलिट्री के ऊपर खर्च करता है. रिपोर्ट सेम ऑर्गेनाइजेशन सिप्री ने इश्यू किया है. टॉप फाइव नेशंस इन द वर्ल्ड, यूएस इज ऑन टॉप विथ 778 बिलियन एक्सपेंस. 778 बिलियन एक्सपेंस इन द ईयर 2020 ऑन द मिलिट्री. चाइना 252 बिलियन एंड इंडिया 72.9 बिलियन. आफ्टर दैट रशिया. रशिया फोर्थ पोजीशन पर है. यूके इज ऑन फिफ्थ पोजीशन. सो इंडिया इज द थर्ड कंट्री ऑन द थर्ड पोजीशन टू डू द एक्सपेंस इन द मिलिट्री और मिलिट्री एक्सपेंडिचर्स के मामले में. ऑल फाइव नेशंस टुगेदर, फर्स्ट फाइव नेशंस टुगेदर अकाउंटेड 62% ऑफ ग्लोबल मिलिट्री एक्सपेंडिचर. ये पांच देशों को मिला दो आप तो 62% एक्सपेंडिचर इन पांच देशों ने मिलकर किया. कितना ज्यादा एक्सपेंडिचर है ऑन द एक्सपेंडिचर ओवर ऑन द मिलिट्री और ऑन द डिफेंस. ग्लोबली द मिलिट्री स्पेंडिंग इन 2020 इंक्रीजेस बाय $1,981 बिलियन. दैट इज 2.6% इन द रियल टर्म एट कंपेयर टू 2019. सो कंपेयर टू 2019 ग्लोबल मिलिट्री एक्सपेंडिचर इंक्रीज बाय 2.6%. ये मैंने पूरा डेटा आप लोगों को दे दिया. कोई डाउट किसी को?
कंपैरिजन ठीक है, लार्जेस्ट इंपोर्टर लार्जेस्ट एक्सपोर्टर वाला कॉन्सेप्ट क्लियर। अब आ गया आपका सबसे ज्यादा जो खर्च कर रहे हैं मिलिट्री के ऊपर, उसमें इंडिया थर्ड पोजीशन पर है, यूएस फर्स्ट, चाइना इज सेकंड। नेक्स्ट, चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। द नेम ऑफ यूनिसेफ गुडविल एम्बेसडर हु हैज लेड द ग्लोबल वैक्सीनेशन ड्राइव ड्यूरिंग वर्ल्ड इम्यूनाइजेशन वीक, ये भी पूछा जा सकता है सर। वर्ल्ड इम्यूनाइजेशन वीक सेलिब्रेटेड फ्रॉम विच डेट टू विच डेट, सो इट इज सेलिब्रेटेड फ्रॉम 24th टू 30th ऑफ अप्रैल, एंड डेविड बेकम बैकम इज द नेम ऑफ यूनिसेफ गुडविल एम्बेसडर। नेक्स्ट वन, हु इज द ऑथर ऑफ न्यू बुक कॉल्ड द लिविंग माउंटेन, नई पुस्तक लिविंग माउंटेन के लेखक कौन है सर? नई पुस्तक लिविंग माउंटेन के लेखक कौन है? तो करेक्ट आंसर है अमिताभ घोष, अमिताभ घोष। ज्ञानपीठ विनर है, ज्ञानपीठ अवार्ड से सम्मानित है। अभी मैं फिर से पूछूंगा एक बार आपसे, ज्ञानपीठ अवार्ड फॉर द ईयर 2020 हैज बीन गिवन इन द ईयर 2021, इट इज गिवन टू हूम, किसको दिया गया है 2020 का ज्ञानपीठ पुरस्कार 2021 में? करेक्ट आंसर है सर संजय सूरी। फॉर विच लैंग्वेज? फॉर लैंग्वेज हिंदी। किस लैंग्वेज के लिए? तो हिंदी भाषा के लिए दिया गया है। दो क्वेश्चन बनते हैं यहां पर आपसे। नेक्स्ट, एक और बुक आई है, वेयर अबाउट इज द नेम ऑफ बुक ऑथर्ड बाय झुंपा लहिरी, इट वॉज ऑलरेडी अनाउंस, सो आई थिंक वी हैव डिस्कस्ड इट प्रीवियसली, राइट? सो इट इज अ इटालियन नॉवल, दैट इज Yaz Dov Mi Trovo. Yaz Dov Mi Trovo is the name of Italian novel, which is authored by Jhumpa Lahiri. And now, this book will be translated to English in the name of Whereabouts. So, Whereabouts, ek Italian movie hai, uska translated version hoga, sir. Aage badhte hain. Rafael Nadal beat Stefanos Tsitsipas. Tsitsipas, मैंने सुबह सीखा है प्रोनाउंस करना, ठीक है? आई एम सेइंग यू आर लर्निंग एवरी डे समथिंग, तो मैंने टुडे मॉर्निंग ओनली आई हैव लर्न हाउ टू प्रोनाउंस इट, कैसे इसको प्रोनाउंस करना है। सो इट्स Tsitsipas, ठीक है, टी साइलेंट है। Stefanos Tsitsipas टू क्लिंच 12th बार्सिलोना ओपन टाइटल, तो 12th एडिशन ऑफ बार्सिलोना ओपन टाइटल जो है सर, ये इसको जीत लिया किसने? राफेल नडाल। सिंपल सा क्वेश्चन बनेगा, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। इन द डबल गेम्स कंप्लीट लिस्ट वी डू नॉट हैव एट प्रेजेंट, वंस इट विल बी अनाउंस्ड आई विल बी शेयरिंग विथ यू आल्सो, लाइक सिंगल्स देन डबल्स और वुमेन सिंगल, वो पूरा शेयर करूंगा। अभी जितना आया है डेटा वो डिस्कस कर लेता हूँ। जून सेबेस्टियन एंड रॉबर्ट डिफिटेड, जून सेबेस्टियन रॉबर्ट फराह डिफीटेड केविन एंड हुरिया, केविन और हुरिया को डिफीट किया है जून सेबेस्टियन और रॉबर्ट फराह। नेक्स्ट वन, अगला न्यूज इंटरनेशनल न्यूज है। यस्टरडे आई वाज टेलिंग यू अबाउट दैट इंडियन नेवी जॉइंड द सर्चिंग मिशन ऑफ सबमरीन ऑफ इंडोनेशिया, एंड यस्टरडे ओनली समवन सेड दैट सर दैट सबमरीन हैज बीन फाउंड। So yes, that submarine has been found which went missing on 21st of April. It has been found near the coast of Bali Island, found split into three pieces inside the sea, 850 meter deep inside the sea. 53 crew members of submarine have been confirmed dead. So RIP for them. भगवान करे उनकी आत्मा को शांति मिले। इंडिया ने अपनी तरफ से, व्हाट इंडिया हैज डन फ्रॉम द इंडिया साइड, इंडिया हैज गिवन DSRV फॉर द सर्चिंग पर्पस, बट इट केम बैक टू इंडिया नाउ, क्योंकि वो ऑलरेडी मिल चुका है, राइट? नेक्स्ट वन सर, अगेन इंटरनेशनल न्यूज, ऑलमोस्ट लास्ट न्यूज चल रहे हैं अभी, आई थिंक आज थोड़ा जल्दी खत्म कर लेंगे। चाइना नेम्ड इट्स फर्स्ट एवर मार्स रोवर, चाइना ने अपने पहले मार्स रोवर का नाम रख दिया।
नेम इज हुरोंग. हुरोंग, हुरोंग इज द नेम ऑफ फर्स्ट मार्स रोवर ऑफ चाइना. 10th of February 2021, द फर्स्ट मार्स मिशन ऑफ चाइना रीच्ड द रेड प्लैनेट, मींस रीच द मार्स इन द ऑर्बिट ऑफ मार्स. नाउ दिस हुरोंग विल अटेम्प्ट फॉर लैंडिंग ऑन मार्स इन मई 2021 में यह अटेम्प्ट करेगा मार्स पर लैंड करने के लिए. अभी मार्स के ऑर्बिट में ही घूम रहा है सर. सो इट इज स्टिल देयर इन द ऑर्बिट ऑफ मार्स एंड इट विल अटेम्प्ट टू लैंड ऑन द मार्स. मार्स पर लैंड करने का ये अब ट्राई करेगा मई मंथ में. नेक्स्ट मंथ वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे सेलिब्रेटेड एवरी ईयर ऑन. वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे सेलिब्रेटेड एवरी ईयर ऑन विच डेट. करेक्ट आंसर 26th of April. करेक्ट आंसर 26th of April. 26th of April सिंस 2000 इट इज सेलिब्रेटेड. इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी स्मॉल बिजनेसेस taking the big ideas to the market is the theme of intellectual property. Do question puchunga hi puchunga, you know this thing. Yes, already Sanjay ne likh diya hai. In the intellectual property, what is the rank of India? The rank of India in the intellectual property index, the rank of India is 40th. And which country is on top in this index? So which country is on top in this index? United States of America. Dekho itna easy bana lo current affairs ko revise karte karte that ड्यूरिंग द एग्जाम आपको बिल्कुल स्ट्रेस देना ही ना पड़े. यू जस्ट सी द क्वेश्चन एंड गेट द आंसर. इतना ईजी कर लो, इतना रिवाइज कर लो. विथ विच कंट्री इंडिया हैज कंडक्टेड 19th एडिशन ऑफ नेवल एक्सरसाइज कॉल्ड वरुणा इन द अरेबियन सी. भारत ने अरब सागर में किस देश के साथ वरुण, इंग्लिश में बोलते हैं वरुणा, हिंदी में वरुण का 19वां संस्करण आयोजित किया है सर. करेक्ट आंसर है फ्रांस. करेक्ट आंसर है फ्रांस. इट वॉज द 19th एडिशन. ये डिस्कस किया हम लोगों ने क्विकली. एक बार बात कर लेते हैं हैंड इन हैंड इंडिया चाइना. गरुड़ा 6 इंडियन आर्मी फ्रेंच आर्मी वरुणा इंडियन एंड फ्रांस नेवी. अल निगाह 3 इंडिया ओमान. संप्रीति इंडिया बांग्लादेश. सिम्बैक्स इंडिया सिंगापुर नेवल एक्सरसाइज. सिटमैक्स इंडिया सिंगापुर थाईलैंड. ऑस इंडेक्स इंडिया ऑस्ट्रेलिया. बोल्ड कुरुक्षेत्र इंडिया सिंगापुर. वज्रपहार एंड युद्ध अभ्यास इंडिया एंड यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका. आगे बढ़ते हैं इंपॉर्टेंट डेज. वर्कर्स मेमोरियल डे ऑल्सो नोन एज इंटरनेशनल कमोरेशन डे फॉर डेड एंड इंजर्ड वर्कर्स ऑब्जर्व्ड ऑन 28th of April. तो वर्कर्स का जो डेडिकेशन टुवर्ड्स देयर वर्क, इंडस्ट्रियल वर्कर्स जो होते हैं बेसिकली इट इज रिलेटेड टू देम. इंडस्ट्रियल वर्कर्स से रिलेटेड है तो उनको याद करने के लिए उनके उनके मेमोरी में इसको ऑब्जर्व किया जाता है 28th of April. 1996 से इसको ऑब्जर्व किया जाता है. हेल्थ एंड सेफ्टी इज अ फंडामेंटल वर्कर राइट. दिस इज द थीम ऑफ 2021. 28th of April. सेम डे 28th of April इज ऑल्सो ऑब्जर्व्ड एज वर्ल्ड हेल्थ for safety and health for work. World Day for Safety and Health for Work. तो दो आपके पास similar type के day हो गए. Workers Memorial Day हो गए. Second है World Day for Safety and Health for Work. 28th of April. Observed by ILO, International Labour Organization, from the year 2003. To prevent the accidents and illness at work. थीम है एंटीसिपेट प्रिपेयर रिस्पॉन्ड टू द क्राइसिस इन्वेस्ट नाउ इन द रेजिलियंट ऑक्यूपेशन सेफ्टी सिस्टम. देखो मैं एक क्लियर चीज बता देता हूं. डैम श्योर गाइज यू विल गेट कंफ्यूज इन बिटवीन द थीम ऑफ दिस वन मेमोरियल वर्कर्स मेमोरियल डे एंड द थीम ऑफ वर्ल्ड डे ऑफ सेफ्टी हेल्थ एट वर्क. इसके थीम में कंफ्यूजन होना बहुत ऑब्वियस है, बहुत जेन्यून है. तो उसको रिवाइज कर करके आपको विल रिवाइज इन द फॉर्म ऑफ एमसीक्यू. उसको रिवाइज करते करते आपको क्या करना पड़ेगा सर, याद रखना पड़ेगा. ठीक. आईएलओ हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड. मिस्टर गाय राइडर इज द प्रेसिडेंट ऑफ इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन. नेक्स्ट वन जगदीश. मिस्टर जगदीश खट्टर पास्ड अवे रिसेंटली. ही वॉज अ फेमस
He was an union minister, businessman, vice president of BCCI, Rajya Sabha member, or social activist. Maruti Suzuki. बहुत बढ़िया डायरेक्टली लिख दिया मारुति सुजुकी. सो ही वॉज द फॉर्मर मैनेजिंग डायरेक्टर ऑफ मारुति सुजुकी. मारुति सुजुकी के मैनेजिंग डायरेक्टर रहे हैं सर ये. व्हाट इज द थीम ऑफ व्हाट वाज द थीम ऑफ वर्ल्ड अर्थ डे 2021. वर्ल्ड अर्थ डे 2021 का थीम क्या है? रीस्टोर आर अर्थ. दिस इज द थीम. रीस्टोर आर अर्थ. दिस इज द थीम. ऑब्जर्व्ड ऑन 22nd ऑफ अप्रैल. नेक्स्ट वन. Every year, World Book and Copyright Day observed on which date? World Book Copyright Day. हर साल किस तारीख को मनाया जाता है? Correct answer है 23rd of April. Correct answer is 23rd of April. Next one. Amit Mistry. Amit Mistry passed away recently. Amit Mistry passed away recently. He was a famous politician, actor, freedom fighter, footballer, painter. Who was he? Who was Mr. Amit Mistry? So he was a famous actor. Yes, he was a famous actor, Gujarati and Hindi film actor. And recently one series was launched on, I think, Amazon Prime. Some musical drama series. So usme bhi inka role tha Chacha Ji ka. I don't remember the name of that series. But some series was there. So, us series mein the ye. Recent one, right? Ye kal discuss kiya hua International Cherubon Day, 26th of April. World Malaria Day, 25th of April. Reaching Zero Malaria Target. It is the theme of 2021. World Health Organization isko every year conduct karta on 25th of April. World Malaria Day. National Panchayati Raj Day. National Panchayati Raj Day, 24th of April 2010 se celebrate hota hai. 24th of April 1993 ko by 73rd Constitutional Amendment Act 1992 it was implemented. This constitutional amendment was implemented. Already I have shared the data in the session in the early session today, right? World Day for Animal in Laboratories. For animal in laboratories or World Lab Animal Day or World Day, 3-4 naam hai yaar, World Day for Laboratory Animal, but hai to similar. 24th of April ko isko observe kiya jata hai. 24th of April ko isko observe kiya jata hai. Apart from this, complete week observe hota hai 20 to 26th of April ko complete week celebrate hota hai. To ye maine क्विकली आपके साथ सारे इंपॉर्टेंट डेज जो हैं वो डिस्कस कर लिए हैं सर. ठीक, सारे इंपॉर्टेंट डेज जो हैं वो डिस्कस कर लिए हैं. एंड आई होप दैट इफ यू फील दैट सेशन आर गोइंग गुड यू विल डेफिनेटली इंक्रीज द लाइक्स ऑफ सेशन. यू विल शेयर इट विथ योर फ्रेंड्स सो दे कैन जॉइन अस फ्रॉम टुमारो ऑनवर्ड्स. प्लीज शेयर द सेशन विथ योर फ्रेंड्स. आई विल बी गेटिंग कनेक्टेड विथ यू नाउ टुमारो मॉर्निंग इन TNA. वी हैव वन LPS टुडे. Do not forget that कि 2 बजे आज हमारा LPS भी है. So guys, I'll meet you now tomorrow morning in TNA. Till that time, keep watching All Aboard. Jai Hind. Hi guys, congratulations to all those students here who have cleared IB ACIO Tier 1 exam. Lakhs of students were there for Tier 1, but only approx 20,000 have cleared for Tier 2 exam. Now, these 20,000 will be attempting descriptive, which is part 2 of this particular paper. And I want you all to prepare thoroughly. And so we at Olive Board had come up with a course specifically for IB ACIO Tier 2 descriptive part. Which will include your RC strategy, of course. Second will be your essay writing, tips, format, content, strategy for all the very important essay topics. Thirdly, pressy writing, wherein rules are very important and how to write in your own words is what we will learn. So enroll now for this course. Also, the special part will be that you will get expert feedback for all of your
essays and precis. So evaluation will be done by the experts and you will get, you know, one-on-one guidance on writing these particular descriptive parts. So join